الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من عمل سول क्या हुआ था बात हाँ तो तू क्यों बोलती हो बीच में यार الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم إن هذا الخير خزائن ولتلك الخزائن مفاتيح فطوبى لعبد جعله الله مفتاحا للخير مغلاقا للشر وويل لعبد جعله الله مغلاقا للخير مفتاحا للشر أو كما قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم میرے محترم بھائیو میری محترم دینی ماں بہنوں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دنیا کو چند دنوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے دنیا میں ہم کو پیدا کیا ہے. یہ دنیا گزرگاہ ہے, قیام گاہ نہیں ہے. اصل جو ہماری زندگی ہے وہ آخرت کی زندگی ہے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم تمام کو آخرت کی تیاری کے لیے بھیجا ہے. فرما اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے کہ دنیا تو مومن کے لیے قید خانہ ہے اور کافر کے لیے جنت ہے. الدنیا سجن المؤمن و جنت الکافر. جو مرد یا عورت قید خانے میں ہوتا ہے یا ہوتی ہے تو قید خانے میں آزاد نہیں ہوتا, بلکہ قید خانے میں انسان پابند ہوتا ہے. اس کو وقت پر کھانا ملتا ہے, وقت پر سونے ملتا ہے, اپنی مرضی سے کوئی کام جیل میں نہیں کر سکتا. اسی طریقے پر ہم جو دنیا میں آئے ہیں, دنیا میں آنے کے بعد ہم پابند ہیں, دنیا میں آزاد نہیں ہے. پابند کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ دنیا میں ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی مرضیات کے مطابق زندگی گزاریں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے جتنے بھی دنیا میں مومن ہیں, مومن مردوں کے اور مومن عورتوں کے جان اور مال کو اللہ تعالیٰ نے جنت کے بدلے میں خرید لیا ہے. جنت کے بدلے میں اللہ تعالیٰ نے خرید لیا ہے. اس لیے جو ہمارا جان ہے, ہمارے مال ہے, وہ ہماری مرضیات کے مطابق نہیں لگے گا, بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے منشا کے مطابق لگے گا. جان وہی لگے گا جہاں اللہ کا حکم ہے, مال وہی لگے گا جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ہے. تو پھر ہمارا جان اور ہمارا مال اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قیمتی بنے گا. جب جان اور مال اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قیمتی بنے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہمارے گھر میں اللہ تبارک و تعالیٰ راحت لائے گا, اللہ تعالیٰ سکون لائے گا. اسے کہ اللہ نے قرآن کریم میں فرمایا ہے کہ میرے بندے اور میری بندیاں اگر نیک عمل کرے تو ہم ان کی زندگی کو خوشگوار بنائیں گے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا وعدہ قرآن کریم میں ہے. من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياه طيبه. اگر زندگی کے اندر نیک عمل ہے بشرطے کہ ایمان ہے, ایمان کا ہونا ضروری ہے, اس لیے کہ ایمان کے بغیر کوئی عمل اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں معتبر نہیں. جنت میں جانے کے لیے بھی ایمان کا ہونا ضروری ہے, جہنم سے بچنے کے لیے بھی ایمان کا ہونا ضروری ہے, اور جتنے بھی ہم اعمال کرتے ہیں اس سارے سے سارے کے سارے اعمال کو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول کروانے کے لیے بھی ایمان کا ہونا ضروری ہے. اگر ایمان کے ساتھ ہم نے نیک عمل کیے, اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکموں کی پابندی کی اور اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے طریقوں کو اپنی زندگی میں لائے اور اللہ کے نبی کی سنتوں پر عمل کیا, تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکموں کی پابندی اور اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے طریقوں کی پابندی, اس کا نفع کیا ہوگا؟ اللہ تعالیٰ اس کا نفع اور اس کا بدلہ ہمیں دنیا میں یہ دے گا کہ اللہ تعالیٰ ہماری زندگی کو خوشگوار بنائے گا. فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً. زندگی اللہ تبارک و تعالیٰ خوشگوار بنائے گا, ہمارا گھر جنت کا نمونہ بنے گا. علماء نے اس کی تفصیل لکھی ہے, حیات طیبہ کے تین مطلب لکھے ہیں. پہلا مطلب علماء نے لکھا ہے کہ خوشگوار زندگی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے دل کو, ہمارے دل میں چین دے گا, اللہ پاک سکون دے گا. ایمان و نیک عمل کی برکت سے زندگی اس سکون والی بنے گی, زندگیوں میں راحت آئے گی. شوہر بیوی سے محبت کرے گا, بیوی شوہر سے محبت کرے گی,
और हमारी औलादे हमारी आंखों की ठंडक का जरिया बनेगी, और हमारी औलादे हमारी फरमा बरदार बनेगी जब हमारी जिंदगी में ईमान और नेक अमल है। अल्लाह पाक दिलों में सुकून देगा। आज हमारे पास हर किस्म के कपड़े हैं, सोना और चांदी के जेवरात हैं, बड़े बड़े बंगले भी हैं, सोने के लिए सूफे भी हैं, बैठने के लिए किस्म किस्म की सेटियां हमारे घर के अंदर मौजूद है, कुर्सियां भी हैं, हर तरह के असबाब हमारे घर में मुहैया होने के बावजूद आज तक हमारे दिलों को सुकून नहीं मिला। कि दिलों के जो सुकून है, दिलों का सुकून, ये दिलों का सुकून घर की चीजों से नहीं आता, और दिलों का सुकून घर के फर्नीचरों से नहीं आता, और दिलों का सुकून नए नए कपड़े पहनने से नहीं आता, बल्कि दिलों का सुकून जो आता है वो अल्लाह तबारक व तआला की याद से आता है। अगर जिंदगी में ईमान है, अल्लाह तबारक व तआला का यकीन है, अल्लाह तबारक व तआला का डर है, हमारे दिल में अल्लाह तआला की मोहब्बत है, और जिंदगी में नेक अमल की पाबंदी है, तो इसकी बरकत से अल्लाह तबारक व तआला हमारे दिलों को सुकून देगा, हमारी आत्मा को शांति मिलेगी, हमारे दिल को अल्लाह तबारक व तआला की मोहब्बत हमारे दिल में उतरेगी। और जब दिल को सुकून मिलेगा तो हमारा डिप्रेशन कम हो जाएगा, टेंशन कम हो जाएगा। आज मर्द या औरत बहुत कुछ होने के बावजूद जिंदगियां टेंशन की हालत में है, जिंदगी में डिप्रेशन है, जिंदगियां टेंशन वाली है। बहुत सी नौजवान बच्ची दिमाग की मरीज हो जाती है, दिमाग की तकलीफ हो जाती है। कि क्या हुआ कि दुनिया की सारी नियामतें होने के बावजूद दिलों में सुकून न मिला। जब दिलों में सुकून नहीं मिलता तो नींद नहीं आती, अच्छे अच्छे बिस्तरों पर नींद नहीं आती। तो अल्लाह तबारक व तआला ईमान और नेक अमल की बुनियाद पर अल्लाह पाक सबसे पहली जो नियामत देगा वो अल्लाह पाक दिलों का सुकून देगा। नंबर दो, अल्लाह तबारक व तआला जो नियामत देगा अल्लाह तआला असबाब में बरकतें देगा। ये अल्लाह तबारक व तआला का वादा है। मेरी बहनों, हमारे शोहर जो भी कमा रहे हैं, जो भी कमा रहे हैं, अल्लाह पाक उनकी कमाई में बरकत देगा, कारोबार में बरकत देगा। जितना हमारा शोहर कमा कर घर पर लाएंगे इंशाल्लाह इनकी कमाई में अल्लाह तआला इतनी बरकत देगा कि हमें किसी के सामने सवाल करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, हमारा घर का गुजारा आराम से हो जाएगा। अल्लाह पाक हमारी रोजी में बरकत देगा, अल्लाह पाक हमारी तंदुरुस्ती में बरकत देगा, अल्लाह ताक हमारे इल्म में बरकत देगा, अल्लाह ताला चीजों में बरकत देगा। ये बरकत का ताल्लुक मेरी बहनों इबादत से है, बरकत का ताल्लुक मोमिनीन से है, बरकत का तर्जमा कोई डिक्शनरी के अंदर नहीं मिलता। अल्लाह ने बरकतों को अल्लाह तबारक व तआला ने ईमान के साथ जोड़ा है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, मेरे बंदो, जब तुम मेरी इताअत गुजार बंदिया बन जाती हो और मेरी फरमाबरदार करने वाली बन जाती हो तो मैं राजी हो जाता हूँ। फरजी तो बारक तो, जब मैं राजी हो जाता हूँ तो बरकतें उतारता हूँ। वले सतली बरकती अनिहाया, और मेरे बरकत की कोई इंतहा नहीं होती। अल्लाह ताला बरकतों के दहाने खोल देता है, जैसे अल्लाह ने सहाबा के जमाने में बरकतों के दहाने खोले। एक अंसारी सहाबी रजी अल्लाह तआला जिनके घर में गरीबी थी, वो जोहर की नमाज का वक्त हुआ तो जोहर की नमाज पढ़ने चले गए, और जोहर की नमाज के पढ़ने के बाद और उनकी बीवी ने सोचा कि मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं और घर में खाने का बिल्कुल फाका है, पड़ोस वालों को पता न चले, इसलिए उन्होंने क्या किया, तन्नूर में आग जलाई, तन्नूर में लकड़े डाले और आग जलाई, ताकि तन्नूर के आग के धुएं की वजह से पड़ोस वाले यूं न समझे कि हमारे घर में खाना नहीं है, बल्कि हमारे घर में खाना है ऐसा समझे। और तो चक्की चलाना शुरू की ताकि चक्की की आवाज से पड़ोस वालों को पता चले कि हमारे घर में खाना पीना मौजूद है। हालांकि वो सहाबिया अंसारिया फरमाती है, अल्लाह की कसम मेरे घर में एक खजूर का दाना भी मौजूद नहीं था। वो सहाबी रजी अल्लाह तआला जब जोहर की नमाज पढ़कर वापस आए तो घर के दरवाजे के पास खड़े रहे कि घर में चक्की की आवाज आ रही है, चक्की के चलने की आवाज आ रही है, और दूसरी बात कि तन्नूर से आग उठ रही है, उसका धुआं बाहर आ रहा है। तो उनको बहुत ताज्जुब किया कि घर में तो कुछ था नहीं। वापस आने के बाद जैसे कि दरवाजे पर आए, दरवाजा खिटखिटाया तो बीवी ने दरवाजे पर आकर इस्तकबाल किया अपने शोहर का, और ये फरमाया, शोहर ने पूछा क्या हुआ, तो कारगुजारी बताई कि मैंने इसलिए आग जलाई है और आग का धुआं उठा है ताकि पड़ोस वालों को हमारी गरीबी का पता न चले। वो अल्लाह तबारक व तआला के सिवा किसी के सामने अपनी भूख को जाहिर नहीं करते थे, अपनी परेशानी को जाहिर नहीं करते थे, और मैंने इसलिए चक्की चलाई है कि ताकि चक्की की आवाज पड़ोस वालों के कान में पड़े तो हमारे घर की फकीरी और हमारे घर की गरीबी उनके सामने ना आवे। जब दोनों मियां बीवी बातें करते करते घर के अंदर पहुंचे तो घर में तो अजीब माहौल है, पूरा का पूरा तन्नूर रोटियों से भरा हुआ है, पूरा का पूरा चूल्हा रोटियों से भरा हुआ है, और चक्की में आकर देखा तो चक्की चल लगी है और चक्की से आटा निकल रहा है। ये अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से बरकतें हुई, और इतना आटा निकला, इतना आटा निकला कि उन सहाबी और उन सहाबियात ने, मियाँ बीवी ने अपने घर में जितने एक बर्तन थे सारे के सारे बर्तन को आटों से भर दिया, सारे के सारे बर्तन आटे से भर गए। और भरने के बाद उनके शोहर ने ये सोचा कि आटा कहाँ से आ रहा है,
तो चक्की के ऊपर के पार्ट को खोल दिया, जैसे चक्की के ऊपर के पार्ट को खोल दिया तो चक्की का चलना बंद हो गया। तो सहाबी रजी अल्लाह तआला अल्लाह के नबी की खिदमत में आए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम, मेरे घर के अंदर ये बात हुई और मेरे घर में अल्लाह तआला ने इस तरीके पर बरकतें दी, फिर अचानक चक्की बंद हो गई। आपने पूछा चक्की कैसे बंद हो गई, तो उन सहाबी ने फरमाया कि मैंने चक्की के ऊपर के पार्ट को खोल दिया। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए मेरे सहाबी, काश अगर तुम चक्की के पार्ट को ऊपर से न उठाते तो मेरे दुनिया से जाने तक या तेरे दुनिया से जाने तक चक्की चलती रहती और तुम मौत तक अपनी चक्की से आटे को खाता रहता। ये अल्लाह तबारक व तआला असबाब में बरकतें देगा। तो मेरी बहनों, अगर जिंदगी में ईमान है और जिंदगी में नेक अमल है तो नेक अमल के बड़े बड़े असरात हैं, नेक अमल की बहुत बड़ी बड़ी बरकतें हैं। एक मरतबा हज़रत अनस इब्ने मालिक रजी अल्लाह तआला के जो वालिदा उम्मे सुलेम है, उम्मे सुलेम अनस इब्ने मालिक की वालिदा है, उन्होंने भी लेपालक बेटी को यूं कहा कि घर में घी की कुप्पी भरी हुई है, ये घर में घी की कुप्पी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम को दे करा। आप सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम इन घी से सालन को बनाएंगे और सालन को खाएंगे। उम्मे सुलेम रजी अल्लाह तआला की लेपालक बेटी वो घी की कुप्पी को लेकर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम की खिदमत में आई। आप सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम घी की कुप्पी को लिया और घी की कुप्पी को अपने घर के अंदर खूंटी के अंदर लटका दी। वो लड़की तो वापस चली गई। उम्मे सुलेम रजी अल्लाह तआला जब घर पर आई तो देखा घर में तो घी की कुप्पी लटकी हुई है उनके घर में, और घी की कुप्पी से घी टपक रहा है जमीन पर। तो अपनी लेपालक बेटी से पूछा, क्या तूने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम को घी की कुप्पी नहीं दी और घी की कुप्पी का हदिया नहीं दिया कि मैं घी को देकर आई हूँ और आप सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम ने घी की कुप्पी से घी को निकाला और मुझे खाली घी की कुप्पी वापस की। अगर आपको मेरी बात झूठी लगती हो तो तुम मेरे साथ चलो अल्लाह के नबी की खिदमत में। वो अपनी लेपालक बेटी को लेकर अल्लाह के नबी की खिदमत में आई। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम, क्या मेरी बेटी ने आपको घी दिया? आपने कहा बिल्कुल जरूर दिया, मेरे घर में देखो घी की कुप्पी लटकी हुई है। तो कहा, या रसूल अल्लाह, ये तो खाली कुप्पी थी और मेरे घर में एक खाली कुप्पी पूरी घी से भर गई है और टपक टपक के जमीन पर घी गिर रहा है। तो मेरे नबी ने फरमाया, उम्मे सुलेम उसमें क्या ताज्जुब की बात करती है, जब तूने अल्लाह के नबी को घी खिलाया तो अल्लाह पाक ने तुझे खिलाया। अल्लाह तबारक व तआला तो बड़े बरकतें देने वाले हैं। इन्नल्लाहु यरज़ुकु मन यशाउ बिगैर हिसाब, मेरा अल्लाह ताला इतनी बड़ी ताकत वाला है कि बेहिसाब अपने बंदों को रोजी अता फरमाता है। ज़करिया अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला के पैगंबर है और ज़करिया अलैहिस्सलाम की तरबियत हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम थी। मरियम अलैहिस्सलाम, ज़करिया अलैहिस्सलाम मरियम अलैहिस्सलाम के खालू थे, ये उनकी तरबियत में थी। ज़करिया अलैहिस्सलाम ने अपने कमरे में अपने कमरे मरियम अलैहिस्सलाम को बिठाया और बाहर का दरवाजा बंद किया और कहा, मैं जाकर आता हूँ। ज़करिया अलैहिस्सलाम अल्लाह के बंदों को अल्लाह के दीन की दावत देने के लिए मुल्क शाम की मार्केट में गए, जो नबियों का मिशन था अल्लाह के बंदों को दीन की दावत देना ताकि अल्लाह के बंदे हिदायत पर आवे, अल्लाह की मारिफत हासिल हो जाए और अल्लाह तबारक व तआला को पहचाने। इस बुनियाद पर ज़करिया अलैहिस्सलाम मुल्क शाम की मार्केट में और मुल्क शाम के लोगों के पास अल्लाह के तआरुफ कराने के लिए गए। जब वापस घर पर आए, घर का दरवाजा बंद था। जैसे घर का दरवाजा खोला तो मरियम अलैहिस्सलाम बगैर मौसम के फल खा रही है। कुल्लमा दखल अलैहा ज़करिया अल-मिहराब वजद इंदहा रिस्का قال يا مريم أن لك هذا, ऐसे फल खा रहे थे, ऐसे फल खा रहे थे मरियम अलैहिस्सलाम कि इस किस्म का फल पूरे मुल्क शाम के बाजार में कहीं भी मौजूद नहीं था। फौरन हज़रत ज़करिया ने सवाल किया, या मरियम अन्ना लकी हाजा, ये फल तू कहाँ से लाई? ये फल तो ना बाजार में मिलता है, घर का दरवाजे पर ताला लगा हुआ है। तो फौरन मरियम अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, कौलत हुआ मिन इंदिल्लाह, मेरा अल्लाह ने मुझे फल खिलाया है। फिर अल्लाह ताला की ताकत को बताया, अल्लाह ताला कितनी बड़ी कुदरत वाला है। इन्नल्लाहु यरज़ुकु मन यशाउ बिगैर हिसाब, मेरा अल्लाह तो वो है जो अपने बंदों को अपनी बंदियों को बगैर हिसाब के रोजी अता फरमाता है। मेरे बहनों, ये सारी की सारी बरकतों का ताल्लुक ईमान और अमल के साथ था। जिंदगी में अल्लाह तबारक व तआला का यकीन था, अल्लाह ताला की मोहब्बत दिलों में थी, रग रग में अल्लाह ताला का ताल्लुक था और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम के तरीकों की अजमत थी। तो ईमान और नेक अमल की बरकत से अल्लाह ने जिंदगी को खुशगवार बनाया, जिंदगी में अल्लाह ने चैन दिया, अल्लाह पाक ने असबाब में बरकतें दी। नंबर तीन, खुशगवार जिंदगी का तीसरा मतलब यह होता है कि अल्लाह तबारक व तआला दुआ में कबूलियत देगा।
हम जितनी भी अल्लाह ताला के सामने दुआएं करेंगे अल्लाह पाक हमारी दुआ को अपनी बारगाह में कबूल करेगा। लेकिन मेरी बहनों, दुआ इस वक्त कबूल होती है जब हमारी जिंदगी ईमान के नूर से मुनव्वर होती है और हमारी जिंदगी में नेक अमल होते हैं, नमाजों की पाबंदी होती है, कुरान की तिलावत की पाबंदी होती है, अल्लाह के जिक्र की पाबंदी होती है और हमारा 24 घंटा हमारा घरों में रहना अल्लाह ताला के मनशे के मुताबिक होता है, हमारी जबान बेकाबू नहीं रहती, हमारा आंखों का देखना सही होता है, हमारा जुबान का बोलना सही होता है, हमारा कानों का सुनना सही होता है, हमारा हाथों का पकड़ ना सगी होता है और हमारा पैरों का चलना सगी होता है, हमारा पूरा का पूरा वजूद जब अल्लाह तबारक व तआला की फरमा बरदारी में गुजरता है और अल्लाह तबारक व तआला को राजी करने वाले आमाल में हमारा पूरा वजूद लगता है तो अल्लाह तबारक व तआला ये तीनों की तीनों नियामत अल्लाह तआला अता फरमाता है, दिल का सुकून अता फरमाता है, अल्लाह असबाब में बरकतें अता फरमाता है और अल्लाह तआला हमारी दुआओं को अपनी बारगाह में कबूल करता है। इसलिए मेरी बहनों, अपनी जिंदगी को ईमान के साथ मुजयन करो, अपने दिल के अकीदे को ठीक करो और अपने दिल में नियतों को सही बनाओ कि अल्लाह तबारक व तआला बहुत बड़े ताकत वाले हैं, अल्लाह तबारक व तआला बड़े कुदरत वाले हैं, सब कुछ देने वाला मेरा अल्लाह है, करने धरने वाली जात सिर्फ एक अल्लाह की है, ला इलाहा इल्लल्लाह ये हमारे दिल के अंदर आ जाए। कुछ दिहाती अल्लाह के नबी की खिदमत में आए और कहे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम हम ईमान ले आए, قَالَتِ الْأَغْرَابُ آمَنَّا तो मेरे नबी अल्लाह ने मेरे नबी को फरमाया قُلْ لَمْ تُؤْمِنُوا وَلَكِنْ قُولُوا أَسْلَمْنَا, नबी जी आप उनको बता दो कि तुम ईमान नहीं लाए बल्कि तुम इस्लाम लाए हो, ईमान तो अभी तक तुम्हारे दिलों में दाखिल नहीं हुआ, وَلَمَّا يَدْخُلِ الْإِيمَانُ فِي قُلُوبِكُمْ कि तुम्हारे दिल में ईमान दाखिल नहीं हुआ, ईमान क्या है, وَإِن تُطِعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ لَا يَلِتْكُم مِّنْ أَعْمَالِكُمْ شَيْئًا, तुम्हारी जिंदगी अल्लाह की इताअत पर पड़ जाए और तुम्हारी जिंदगी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम के तरीकों पर पड़ जाए, तुम्हारे दिल में अल्लाह के हुक्मों की मोहब्बत आ जाए और हमारे दिल में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों की अजमत हमारे दिलों के अंदर आ जाए, ये है ईमान, ये है ईमान। एक सहाबी को हुजूर ने पूछा ईमान क्या है, एक सहाबी ने अल्लाह के नबी को पूछा अल्लाह के नबी ईमान क्या है, तो मेरे नबी ने फरमाया इदा सर्रत का हसनतों का व इदा साअत का सैयतों का फअन तमूमिन, जब तुझे नेकी करके खुशी हो और गुनाह करके रंज हो समझ तू मोमिन हो चुका है, नमाज के पढ़ने की खुशी हो, कुरान के तिलावत के करने की खुशी हो, अल्लाह के जिक्र करने की खुशी हो, अल्लाह के रास्ते में निकलने की खुशी हो और अपने बच्चों को और अपने शोहरों को अल्लाह के रास्ते में भेजने की खुशी हो, नेके करके हमारा दिल खुश हो जाए और गुनाह करके हमारा दिल रंजीदा हो जाए, हमारे आंखों में आंसू आ जाए, हमारा दिल तड़प जाए कि मैंने अल्लाह की नाफरमानी कर ली है, मैंने अल्लाह को नाराज करने वाला अमल किया है, अगर ये चीज पैदा हो रही है यकीन मानो हमारा दिल में ईमान बाकी है और हम ईमान पर जमी हुई हैं, ये ईमान की अलामत है। एक मतलब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम फजर की नमाज के बाद आपकी मुलाकात एक सहाबी से हुई तो आपने पूछा हारिस कैफ हाल, हारिस तुम्हारी हालत कैसी है, तो हारिस तुमने कैफ असबहता, तुमने सुबह किस हालत में की, तो उन सहाबी ने फरमाया ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम असबहतु मुमिनन, मैंने ईमान की हालत में सुबह की है, मेरे ईमान की हालत में सुबह की है, तो मेरे नबी ने पूछा हारिस हर चीज की कोई ना कोई निशानी होती है, तुम्हारी ईमान की अलामत क्या है, तुम्हारे ईमान की निशानी क्या है, तो उन सहाबी ने फरमाया ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईमान की निशानी ये है अज़बतु नफ्सी मिन दुनिया, कि मैंने अपने दिल को दुनिया से बेरगबत कर दिया है, मेरे दिल में दुनिया की मोहब्बत नहीं, मेरे दिल में सोना और चांदी के जेवरात की मोहब्बत नहीं, मेरे घर में फर्नीचरों की मोहब्बत नहीं, मेरे दिल में कपड़ों की मोहब्बत नहीं, बल्कि मेरे दिल में आखिरत का फिक्र है, मेरे दिल में मौत का डर है कि मुझे अल्लाह के सामने खड़ा होना है, मुझे अल्लाह तबारक व तआला के सामने खड़ा होना है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम जब नमाज में इस आयत पर पहुंचते थे यौम यकूमुन नास लिरब्बिल आलमीन, वो कैसा दिन होगा कि तमाम के तमाम इंसान रब्बुल आलमीन के सामने खड़े होंगे, अंबिया अलैहिस्सलाम भी थर्राते होंगे, सहाबा भी थर्राते होंगे, हर जगह नफसी नफसी का आलम होगा, अल्लाह के सामने किसी को बोलने की ताकत नहीं होगी, आवाज आएगी लिमनिल मुल्कुल यौम, बोलो आज किसकी हुकूमत है, आज किसकी हुकूमत है, अंबिया भी थर्राते होंगे, हर नबी की जबान पर जुमला होगा नफसी नफसी, ये अल्लाह तू मेरी जान बचा मेरी जान बचा, आदम अलैहिस्सलाम कहेंगे नफसी नफसी, इब्राहिम अलैहिस्सलाम कहेंगे ये अल्लाह मैं अपने बेटे का सवाल नहीं करता, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम कहेंगे मैं अपनी माँ मरियम का सवाल नहीं करता, या रब्बी नफसी नफसी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम ये आयत जब पढ़ते थे तो रोते रोते आपकी दाढ़ी तर हो जाती थी,
तो उन सहाबी ने फरमाया ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईमान की निशान ये है कि मैंने अपने दिल को दुनिया से बेरगबत कर दिया है। और आगे बताया असहरतु लयाली व अज़मअतु नहारी कि मैं दीन में रोजा रखता हूँ और रात को मैं अल्लाह के सामने बेदार होता हूँ और अल्लाह के सामने खड़े होकर अल्लाह की इबादत करता हूँ। ये दो तीन निशानी बतलाई और चौथी बात बताई ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरी ईमान की अलामत यह है कि मैं अल्लाह तबारक व तआला के अर्श को देख रहा हूँ दुनिया में बैठे बैठे कहानी अर्श रब्बी ही न युजाउ बिही के परवरदिगार के अर्श को लाया जाएगा और मैं जन्नतियों की आपस की मुलाकात को देख रहा हूँ और मैं जहन्नमियों की चीखो पुकार को सुन रहा हूँ। कहानी अस्मा बुका अहली नार मैं जहन्नमियों की चीखो पुकार को सुन रहा हूँ। ये सारी की सारी बातें मैं दुनिया के अंदर कर देख रहा हूँ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम ने जब उनकी बात सुन तो आपने फरमाया इस्तकीम फलजम और आपने कहा मोहम्मद नुव्विर कल्बुहु हारिस तो ऐसे मोमिन है कि उनका दिल तो ईमान के नूर से मुनव्वर हो चुका है। फिर मेरे नबी ने फरमाया हारिस इसी ईमान के साथ इस्तिकामत पकड़ना और ईमान को जमाने की कोशिश करना और ईमान पर जमने की कोशिश करना। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम ने उनको ईमान पर जमने की तरगीब दी। तो मेरी बहनों सबसे बड़ी बुनियादी चीज जो है जो हम कलमा पढ़ती है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह ये कलमा हमारी दिल की गहराइयों में जब उतर जाएगा जब ईमान बनता है तो अमल बनते हैं और अमल बनते हैं तो हालात आते हैं। ईमान मजबूत होगा तो अमल मजबूत बनेंगे और अमल अगर अल्लाह की मर्जियात के मुताबिक होंगे अल्लाह आसमानों से अल्लाह हालात को अच्छे भेजेगा। ईमान कमजोर होगा तो अमल कमजोर होगा और अमल कमजोर होगा तो आसमान से आने वाले हालात अल्लाह ताला की नाराजगी वाले हालात आएंगे जो हमारे घरों को भी नुकसान करेंगे हमारे असबाब की बरकतों को खींच लेंगे हमारे दिल के सुकून को खींच लेंगे हमारी दुआएं अल्लाह ताला की बारगाह में कबूल नहीं होगी। इसलिए मेरी बहनों अपनी जिंदगी में ईमान को मजबूत बनाने की कोशिश करो। अल्लाह का यकीन दिल में उतारना है अल्लाह की मोहब्बत दिल में उतारना है बल्कि एक रिवायत में अल्लाह तबारक व तआला हदीस कुदसी में फरमाते हैं ए मेरे बंदे ये बन आदम तज़य्यद लिन्नासी तो हमेशा लोगों के लिए बनाओ संगार करता है तो लोगों के लिए मुज़य्यन होता है तो कभी कभी मेरे लिए भी मुज़य्यन हुआ कर ए आदम की बेटी तो दुनिया के लोगों के लिए अपने आप को संवारती है अपने कपड़ों को संवारती है अपने बालों को संवारती है और अपने जिस्म को संवारती है तो अल्लाह के लिए संवर जा अपने दिलों को संवार ले और अपने दिल में अल्लाह की मोहब्बत को बिठा ले तेरा दिल संवर जाएगा तेरा दिल चमकदार बन जाएगा तेरे दिल में अल्लाह आ जाएगा। ये बन आदम कल्बुकली फला तुदखिल फी हुब गैरी ये आदम की बेटी तेरा दिल तो मेरे लिए है मेरे अलावा किसी और की मोहब्बत को दिल में दाखिल मत कर दिल में सिर्फ अल्लाह की अल्लाह हो अल्लाह की अल्लाह हो अल्लाह की अल्लाह हो। आज मेरे और आपके दिल में दुनिया के ठिकरों की मोहब्बत है किस्म किस्म के कपड़ों की मोहब्बत है मोहब्बत नहीं तो अल्लाह की मोहब्बत नहीं नमाज की मोहब्बत नहीं आखिरत का फिक्र नहीं। हजरत राबिया बसरिया रहमतुल्लाह की अलीगा अल्लाह ताला की नेक बंदी घंटों घंटों अल्लाह के सामने रोती थी घंटों घंटों अल्लाह के सामने रोती थी और घंटों घंटों रोते रोते उनके आंखों के आंसू तर हो जाया करते थे। मेरी बहनों ईमान और नेक अमल हमारी जिंदगी में कैसे आएंगे ईमान और नेक अमल को बनाना है उसके लिए अल्लाह के दीन की दावत है। ईमान तो दावत से बनता है और ईमान तो मुजाहदे से पकता है। हजरत सुमैया रजी अल्लाह तआला अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम की प्यारी सहाबिया हैं हजरत अम्मार की वालिदा हैं हजरत यासिर की बीवी हैं। इन पूरे घराने को इस्लाम के खातिर सताया गया उनको तड़पाया गया। जब आप सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम वहां से गुजरते थे तो सुमैया को मुशरिकीन मक्का मारते थे हजरत यासिर को मारते थे हजरत अम्मार को मारते थे तो आप फरमाते थे यासिर के खानदान वालों सब्र करो इसबरु आले यासिर तुम सब्र करो अल्लाह तुम्हें सबर के बदले में जन्नत देगा। हजरत सुमैया रजी अल्लाह तआला एक बार अपने घर के आंगन के आगे खड़ी हुई थी अबू जहल का वहां से गुजर हुआ और अबू जहल ने नाजुक हिस्से पर बरछा मारा और उस जख्म की बुनियाद पर हजरत सुमैया अल्लाह के रास्ते में शहीद हो गई। सबसे पहले अल्लाह के रास्ते में खून देने वाली और अल्लाह के रास्ते में शहीद होने वाली औरत है वो औरत सुमैया रजी अल्लाह तआला अन्हा है। ईमान मजबूत था जब अंदर का ईमान मजबूत हो जाता है तो कोई भी हालात कैसे की क्यों ना आवे ईमान
زلزل نہیں ہوتا بلکہ ایمان جم جاتا ہے۔ حضرت خنسہ رضی اللہ عنہا یہ اللہ کے نبی کی صحابیہ ہے، ام عمارہ یہ اللہ کے نبی کی صحابیہ ہے، احد کے موقع پر اللہ کے راستے میں نکلی ہیں، مردوں کے شانہ بشانہ چلی، اور ام عمارہ اپنے کپڑوں میں چیتڑے رکھتی تھی، اگر کوئی صحابی کو اللہ کے راستے میں زخم آتا تھا ان چیتڑے سے زخم کو بھر دیتی تھی، کوئی واپس آتا تھا ان کو ترغیب دیتی تھی، ان کے جوتے کے تسمے کو ٹھیک کرتی تھی۔ ام عمارہ نے بہت بڑا کام کیا ہے، ام عمارہ نے بہت بڑا کام کیا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم نے حضرت ام عمارہ کو بڑی بڑی دعائیں دی ہے۔ میرے بہنوں، اسلام کے خاطر قربانیاں دینے والی بڑی بڑی صحابیات ہیں، ام حکیم حضرت اکرمہ کی بیوی ہیں، کتنی بڑی قربانی اللہ کے راستے میں دی ہیں، اور اپنے شوہر کے ساتھ اللہ کے راستے میں روانہ ہوئی ہیں، اور ان کا شوہر اللہ کے راستے میں اکرمہ شہید ہوئے ہیں۔ ام حکیم نے بڑی قربانیاں دی اور اپنے شوہر کو اسلام میں داخل ہونے کا ذریعہ ام حکیم بنی ہے، ام حکیم بنی ہے۔ حضرت عثمان غنی کو اسلام میں داخل ہونے کا ذریعہ ان کی پھوپھی جان بنی ہے، حضرت عمر فاروق کو اسلام میں داخل ہونے کا ذریعہ یہ ان کی بہن فاطمہ بنی ہے۔ یہ عورتوں کی بڑی بڑی اسلام میں قربانیاں ہیں۔ میری بہنوں، اپنی زندگی کو ایمان کے نور سے مزین کرو اور اللہ کے راستے میں خود بھی نکلو، اپنے بچوں کو اللہ کے راستے میں نکالو اور اپنے شوہروں کو اللہ کے راستے میں نکالو۔ اللہ کے راستے میں نکلنے کی برکت سے ہمارا اندر کا یقین مضبوط ہوتا ہے، اندر کا ایمان مضبوط ہوتا ہے۔ حضرت خنسہ رضی اللہ عنہا یہ اللہ کے نبی کی صحابیہ ہیں، شوہر کا انتقال ہو چکا ہے، چار کے چار جوان بیٹے ہیں، اور ماں اپنے چار جوان بیٹوں کو سمجھا رہی ہے، بیٹوں کو اللہ کے راستے میں جانا ہے، اور اللہ کے راستے میں جا کر تمہیں شہید ہونا ہے، کسی کو گھر پر واپس نہیں آنا، میں نے کبھی تمہارے ماموں کو رسوا نہیں کیا، میں نے زندگی بڑی پاک دامنی کے ساتھ گزاری ہے، میں چاہتی ہوں کہ میں شہیدوں کی ماں بن کے کل قیامت کے میدان میں اللہ کے سامنے اٹھوں اور اللہ تعالیٰ میرا اکرام کرے۔ میری بہنوں، چار کے چار جوان بیٹوں کو اللہ کے راستے میں بھیجا ہے اور چاروں کے چاروں اللہ کے راستے میں شہید ہوئے ہیں، ان کی گردنیں ان کے تن سے جدا ہوئی ہیں اور خون سے لت پت ہوئے ہیں، اور ماں نے چاروں کے چاروں بیٹوں کو دفن کیا، اور ماں فخر کر رہی تھی، اللہ مجھے پوچھے گا خنسہ کیا لے کر آئی ہو، تو میں اللہ تعالیٰ کے سامنے کہوں گی اللہ چار شہیدوں کی ماں بن کے آئی ہو۔ میری بہنوں، یہ جذبات ان کی زندگی میں تھے، یہ ان کی زندگی میں جذبات تھے، یہ ان کی زندگی میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا یقین تھا کہ ماؤں نے اپنے بیٹوں کو اللہ کے راستے میں روانہ کیا۔ حضرت اسماء صدیق اکبر کی بیٹی ہیں، صدیق اکبر کی بیٹی ہیں، اور اپنے بیٹے عبداللہ بن زبیر کو اللہ کے راستے میں روانہ کیا ہے، کہ بیٹا اللہ کے راستے میں نکل جا اور اللہ کے راستے میں نکل کر شہید ہو جا، تو یہ شہادت کی جنت ملے۔ جب بیٹا ماں سے گلے ملا ہے، عبداللہ بن زبیر کے بدن پر زیرہ لگی ہوئی تھی، حضرت اسماء نے فرمایا بیٹا تو نے کیا پہنا ہے کہ اماں جان کہیں دشمن میرے شہید ہونے کے بعد میری لاش کی بھی حرمتی نہ کرے، تو تاریخی جملہ بولا ہے حضرت اسماء نے، اے بیٹا، جب بکری ذبح ہو جاتی ہے، الشاۃ المذبوحۃ لا یلمعها الا السلخ، جب بکری ذبح ہو جاتی ہے پھر بکری کو کیا پتا اس کے ساتھ کیا برتاؤ کیا گیا۔ اے میرے بیٹے، اللہ کے راستے میں ہمیں تو قربانی دینا ہے، اللہ کے راستے میں شہید ہونا ہے۔ جب عبداللہ بن زبیر کو شہید کیا گیا اور کعبۃ اللہ پر ان کی لاش کو لٹکایا گیا، جب بوڑھی ماں اسماء بالکل 90 سال کی عمر کی تھی وہاں سے گزری ہے، اور اس نے اپنے بیٹے کی لاش کو دیکھا کہ ان کی لاش کو کعبۃ اللہ پر لٹکایا گیا ہے، تو مارے فخر کی یوں کہا، میرا لال کیسے کھڑا ہے، میرا جوان کیسے کھڑا ہے۔ دشمنوں کو ان کی ماں کا جملہ پسند نہیں آیا، تو دشمنوں نے ان کی لاش کو نیچے اتار دیا۔ اس زمانے کی مائیں تھی جو اپنے بیٹے کو اللہ کے راستے میں روانہ کرتی تھی اور ان کے شہید ہونے پر خوشی مناتی تھی۔ سیلہ ابن اشم العدوی رحمت اللہ کے علیہ اللہ کے راستے میں گئے ہیں اور ان کا بیٹا اللہ کے راستے میں ساتھ میں ہے، اور اپنے بیٹے کو فرمایا، بیٹا تو پہلے شہید ہو جا تاکہ میں تیری شہادت پر صبر کروں، پھر میں اللہ کے راستے میں شہید ہوتا ہوں۔ باپ اور بیٹے ترکستان میں اللہ کے راستے میں شہید ہوئے ہیں۔ جب ان کی یہ خبر جب ان کی بیوی کو پتا چلی اور ملک شام کی عورتیں ان کے پاس آئی، تعزیت کے لیے آئی، تسلی دینے کے لیے آئی، تو ان رابعہ عدیہ نے فرمایا، اگر تم میرے پاس تسلی کے لیے آئی ہو تو تم واپس چلی جاؤ، مجھے تسلی کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اگر تم میرے پاس اس لیے آئی ہو کہ تمہارا شوہر بھی اللہ کے دین کے لیے قربان ہو چکا اور تمہارا بیٹا اللہ کے دین کے لیے قربان ہو چکا، آؤ تو مجھے مبارکبادی دو، مجھے بڑی خوشی ہے کہ اللہ نے میرے شوہر کو بھی دین کے لیے قبول کیا اور اللہ نے میرے بیٹے کو بھی دین کے لیے قبول کیا۔
मेरी बहनों, ये जिंदगियां हमारी बनानी है और अपने शोहरों को अल्लाह के रास्ते में निकालना है और अपने बेटों को अल्लाह के रास्ते में निकालना है। अभी पहली तारीख को और 15 शाबान को जमाते हमारे यहाँ से बनेगी और कितनी जमाते अल्लाह के रास्ते में बनेगी, बल्कि औरतें अपने शोहर के दीन के काम का ताउन करे। मेरे नबी ने फरमाया, जो औरत अपने शोहर के दीन का काम का ताउन करेगी, अल्लाह तबारक व ताला उस औरत को अपने शोहर के 500 साल पहले जन्नत में भेजेंगे। सिद्दीक अकबर की बेटी हज़रत अस्मा बिन्त अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला, उनका निकाह ज़ुबैर बिन अवाम के साथ हुआ था। उनका न तो कोई जाती मकान था, बिल्कुल गुर्बत थी, घर में फकीरी थी, न घर में कोई खादिम था, न घर में कोई नौकर था। ऊंट मुस्तकिल घोड़े की देखभाल हज़रत अस्मा को करनी पड़ती थी, घोड़े की देखभाल, ऊंट की देखभाल उनको करनी पड़ती थी, और जंगलों में जाने के बाद वहां से खजूर की गुठलियां लाती थी। एक मरतबा अपने सर पर खजूर की गुठलियों को लेकर आ रही थी, बहुत बड़ा वजन था। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम वहां से अंसारिया मदीना मुनव्वरा के अंसार सहाबा के साथ मेरे नबी का गुजर हुआ। अल्लाह के नबी ऊंट पर बैठे हुए थे, लकड़ी का कजवा होता है, आपने देखा सहरा में, अरब के सहरा में हज़रत अस्मा बिन्त अबू बकर बहुत बड़े बोझ को लेकर आ रही है और उनके सर पर खजूरों की गुठलियों का बोझ है। तो मेरे नबी ने फरमाया, अस्मा तुम मेरे ऊपर मेरे साथ सवार हो जाओ, तुम कजावे पर बैठ जाओ, ऊंट पर बैठ जाओ। हज़रत अस्मा फरमाती है, मुझे शर्म आई कि मैं अल्लाह के नबी के साथ कैसे बैठूं। दूसरा, अपने शोहर की गैरत याद आई तो कहा, अल्लाह के नबी मुझे कोई वजन लगी है, मैं आराम के साथ घर पर आ जाऊंगी। हज़रत अस्मा घर पर आ गई और उनके शोहर ज़ुबैर बिन अवाम अल्लाह के रास्ते में थे। जब वापस आए तो अपने शोहर के सामने कारगुजारी सुनाई कि मैं खजूरों की गुटलियों का वजन लेकर आ रही थी, अल्लाह की कसम मेरे सर पर बहुत वजन था। जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम मुझे रास्ते में मिले और मेरे नबी ने मुझे कहा कि तुम कजावे पर बैठ जाओ, तो मुझे पहले तो शर्म आई और मैं इसलिए नहीं बैठी कि मैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम के साथ मैं पीछे बैठूंगी। जब अल्लाह के नबी मदीना मुनव्वरा के अंदर से गुजरेंगे तो बहुत से मर्द मुझे देखेंगे और बहुत से औरतें मुझे देखेगी और यूं कहेगी, देखो शोहर तो अल्लाह के रास्ते में जमातों में घूमता है और औरत पर कितना बोझ अपने घर का है, कहीं मेरे शोहर को लोग ताना ना दे, तो मैं जमीन चलते चलते वजन को लेकर तो आ सकती हूँ, लेकिन अल्लाह के रास्ते की जमात को मैं बदनाम नहीं कर सकती और मैं अपने शोहर के बारे में बुरा भला नहीं सुन सकती। ये बात हजरत अस्मा ने अपने शोहर के सामने फरमाई। मेरी बहनों, क्या दीन का जज्बा था और अल्लाह के रास्ते में अपने शोहरों को भेजने का कितना बड़ा जज्बा था। वो अल्लाह के रास्ते के सफर में है, इसलिए हम भी इरादा करें माशाल्लाह हमारा वक्त अभी अल्लाह के रास्ते में लगे। आप खुद भी जाओ, अपने बेटों को अल्लाह के रास्ते में रवाना करो, आप भी अपने महरम के साथ 3 दिन अल्लाह के रास्ते में निकलो, आप भी निकलो। 3 दिन लग जावे 10 दिन निकलो, 10 दिन लग जावे अल्लाह के रास्ते में चिल्ले में निकलो और अपने बेटों को अल्लाह के रास्ते में भेजो और अपने घर में अपने घरों के माहौल को बनाने के लिए बच्चों की दीनी तरबियत, नमाजों की, कुरान की तिलावत की, जिक्र की पाबंदी घरों में लाने के लिए अपने घरों की तालीम को पाबंदी के साथ करो। किसी भी वक्त में मगरिब इशा के बाद हमारे घर के सारे अफराद मौजूद हो तो घर में तालीम की पाबंदी करो इंशाल्लाह, और घरों की तालीम के साथ साथ 6 सिफात का मुजाकरा करो और हफ्तेवारी तालीम को मजबूत करो। अल्लाह पाक मुझे और आप तमाम की बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमावे। अभी दुआ हो जाएगी, दुआ के बाद मस्तूरात नामों को लिख दे। 15 शाबान को कौन तैयार अल्लाह के रास्ते में मर्दों की जमात में, और 1 तारीख को कौन तैयार है और कौन मस्तूरात 10 दिन के लिए तैयार है। अभी 10 दिन की जमात माशाल्लाह 20 फरवरी में निकलने वाली है और बहुत से 3-4 जोड़े तैयार हैं। अगर किसी का इरादा हो जिस बहन के 3 दिन लग चुके, 2 मरतबा 3 मरतबा, वो अपना नाम 10 दिन में भी लिखावे। अल्लाह ताला हम तमाम को अमल करने की तौफीक अता फरमावे। اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله ولك الخير كله وإليه يرجع الأمر كله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا الله ہمارے گناہوں کو معاف فرما، يا الله خطايا سے درگزر فرما، يا الله سيئات کو حسنات سے مبدل فرما، يا الله تیرا تعلق ہم سب کو نصیب فرما، تیری ذات عالی سے ہونے کا یقین زندگی میں پیدا فرما. يا الله تو ہم سے راضی ہو جا، ہمیں اپنے آپ سے راضی फरमा ले। या अल्लाह तू हमारा बन जा, तू हमें अपना बना ले। या अल्लाह पूरी उम्मत की पूरी पूरी मगफिरत फरमा। या अल्लाह उम्मत की जान की, माल की, इज्जत की, आबरू की हिफाजत फरमा। या अल्लाह उम्मत की परेशानियों को दूर फरमा। या अल्लाह हमारे मस्तूरात की जोड़ को तेरी बारगाह में कबूल फरमा। या अल्लाह लोगों के अल्लाह के रास्ते में निकलने का या अल्लाह जरिया बना। या अल्लाह हमारी दुआ को अपने फजल व करम से कबूल फरमा। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। व सल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही मुहम्मद وعلى آله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين।